बंगोपसागर रे सक्रिय घूर्णिबलय प्रभाव रे एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होईछि। यह पश्चिम उत्तर पश्चिम दिगरे गति करी आगामी 24 घंटा मध्यरे आहुरी घनीभूत हेबो। फलरे ओडिशा रे आगामी 5 दिन जाए बिजुली घड़घड़ी सह वर्षा हेबार संभावना रहिछि बोली आंचलिक पाणीपाग केन्द्र आकलन करिछि। विशेषकर दक्षिण और उपकूल ओडिशा रे अधिक वर्षा हेबो। एही लघुचाप तीव्र अवपात किंबा छोट धरणर बात्यारे परिणत हेबार संभावना रहिछि एवं यह केंद्रीय आंध्र प्रदेश किंबा उत्तर प्रदेश देई स्थल भाग अतिक्रम करि पारे। तेणु ओडिशा उपरे एहार सीधा सड़क प्रभाव पड़िबो नाही। किंतु राज्य रे 27 रु 29 अक्टोबर पर्यंत केवल वर्षा हेबार संभावना रहिछि। मालकानगिरी, कोरापुट, कलाहांडी, नवरंगपुर, कंधमाल, रायगड़ा, गंजाम, गजपति, पुरी, नयागढ़ और खोर्धा एही 11टी जिला को बिजुली घड़घड़ी सह वर्षा पई येलो वार्निंग जारी होईछि। आगामी 24 घंटा मध्यरे एही जिला गुड़िकरे समान परिस्थिति रहिबो। 25 तारिखरु वर्षार परिसर बढ़िबा सह वर्षा समय रे घंटा प्रति 30 रु 40 किलोमीटर बेगरे झटका पवन बहि पारे। गत 24 घंटा मध्यरे राज्यर किछि स्थान रे वर्षा रेकर्ड होईछि एवं कलाहांडी जिलार भवानीपाटना रे सर्वाधिक 18 मिलीमीटर वर्षा होईछि। एही लघुचाप पछको आहुरी 2टी लघुचाप सृष्टि हेबो। 26 तारिख रे द्वितीय लघुचाप और 29 तारिख रे तृतीय लघुचाप सृष्टि हेबो बोली जणा पड़ुछि। द्वितीयटी अपेक्षा तृतीयटी अधिक शक्तिशाली हेबो। यह सहित अक्टोबर शेष आड़कू एक साइक्लोन आसीपारे बोली पाणीपाग विज्ञानी डॉक्टर शरद साहू आकलन करिसेंती। A low pressure area is likely to form over southeast Bay of Bengal during next 24 hours and it is very likely to move west northwestward and intensify into a depression over central part of South Bay of Bengal and adjoining west central Bay of Bengal during subsequent 48 hours. Due to which Odisha is likely to receive light to moderate rainfall activity with thunderstorm and gusty wind. If we see in last 24 hours, there were scattered rainfall activity over the state with isolated heavy rains. Also heavy rains reported at 2 places and highest maximum rainfall is reported in the district of Keonjhar, that is 79 millimeter reported in Patna, Keonjhar district. And for next 24 hours, mostly isolated rainfall activity very likely over the district of the state. And however, the district like Puri, Khordha, Nayagad, Ganjam, Gajapati, Kalahandi, Kandhamal, Rayagada district where scattered rainfall activity very likely and thunderstorm, lightning with gusty wind 30 to 40 km per hour is likely to prevail in the district of coastal Odisha and adjoining district, and yellow warning has been issued for that. And for tomorrow, that is 21st, isolated rainfall activity very likely in the district of South Odisha and thunderstorm lightning warning is issued for the district of Puri, Khordha, Nayagad, Baud, Kandhamal, Rayagada, Koraput, Malkanagiri, Ganjam and Gajapati district. And for day 3, that is 22nd, also light to moderate rainfall very likely to occur at isolated places in the district of South Interior Odisha and also coastal Odisha. In addition to that, the thunderstorm lightning with gusty wind 30 to 40 km per hour very likely to occur at isolated places in the district of coastal Odisha. शुक्रवार बंगोपसागर रे आउ एक लघुचाप सृष्टि हेबार संभावना रहिछि। पूर्वरु अमेरिकीय पाणीपाग संस्था जीएफएस मॉडल मध्य बात्या संभावना देखाइथिला। एबे दक्षिण पश्चिम मौसुमी वायु प्रत्याहार होई जाइछि एवं उत्तर पूर्व मौसुमी शक्तिशाली होछि। तेणु अक्टोबर मास लघुचाप को बात्या रे परिणत करिबार उपयुक्त समय बोली डॉक्टर साहू मत दैछंती। जदिओ ई सबु प्रणालीर सीधा सड़क प्रभाव ओडिशा उपरे न पड़िला, दक्षिण और उपकूलवर्ती अंचल गुड़िकरे वर्षा और झड़ पवनर प्रभाव रहिबो। लोकमाने सतर्क रही पाणीपाग बुलेटिन उपरे नजर रखिबा उचित। एही परिस्थिति कृषि और दैनंदिन जीवन उपरे प्रभाव पकाई पारे, तेणु प्रस्तुति नेबा जरूरी अटे।
ब्यूरो रिपोर्ट ओडिशा कनेक्ट।